नून लीग ने अपना 9 नुकाती एजेंडा पेश कर दिया है। शेख रशीद साहब ने अपना जो मिशन है वो अनाउंस कर दिया है। उन्होंने इनको शोकस नोटिस भेज दिया। मुस्लिम लीग नून की बी टीम के तौर पे काम कर रही है। वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने जहांगीर तरीन का हेलीकॉप्टर यूज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो इमरान खान साहब के बाद नवाज शरीफ साहब वो भी जहांगीर तरीन साहब के हेलीकॉप्टर को यूज़ कर रहे हैं और ये भी कहा गया है कि उस हेलीकॉप्टर के ऊपर वो जलसा गाह तक भी पहुंचे। तो ये जो सारी बातें हुई हैं तो इसके ऊपर नून लीग की तरफ से भी एक बयान आ चुका है। तो वो क्या बयान है उनका, वो आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो उसके अलावा बात करेंगे जो नून लीग ने अपना 9 नुकाती एजेंडा पेश कर दिया है। तो उससे पहले बात कर लेते हैं शेख रशीद साहब के बारे में। तो शेख रशीद साहब ने अपना जो मिशन है वो अनाउंस कर दिया है। उन्होंने कहा कि अब मेरा मिशन ये है कि जो 9 मई का वाकया हुआ था उस वाकये के बाद बहुत से लोग कैद के अंदर हैं। कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो बेकसूर हों, कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने ये गलती की है। तो शेख साहब कहते हैं कि मेरी कोशिश है कि सबको एक दफ़ा माफ़ी मिलनी चाहिए। शेख साहब कहते हैं कि एक दफ़ा सबको माफ़ कर देना चाहिए। वो ये कहते हैं कि इनके अंदर बहुत से ऐसे लोग हैं जो गरीब हैं, जो ये चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते। तो शेख साहब ने कहा कि मेरा ये मिशन है कि उन सब लोगों को माफ़ी मिल जाए। तो ये शेख साहब ने अनाउंसमेंट की है। तो उसके बाद बात करते हैं आन चौधरी साहब नवाज शरीफ साहब को रिसीव करने के लिए गए हुए थे। तो आन चौधरी साहब ने इस हवाले से स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब को रिसीव करने के लिए मैं इसलिए गया हुआ था क्योंकि मेरा उनसे ज़ाती ताल्लुक़ है। वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब से, शहबाज शरीफ साहब से मेरा ज़ाती ताल्लुक़ है। उस बेस के ऊपर मैं उनको रिसीव करने के लिए गया हुआ था क्योंकि मैं उनकी काबीना के अंदर भी रह चुका हूँ। तो आन चौधरी साहब के इस स्टेप के ऊपर उनकी जो जमात है IPP, उन्होंने इनको शोकस नोटिस भेज दिया। तो IPP ने यह भी बताया कि आन चौधरी का ये जो स्टेप था ये उनका ज़ाती था, इससे पार्टी का कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये तो उनकी स्टेटमेंट थी। लेकिन अली जैदी जो कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साबिक रहनुमा हैं, उन्होंने कहा कि ये जो आन चौधरी ने किया है, जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब को रिसीव किया गया, तो अली जैदी साहब कहते हैं कि जिस तरीके से दुनिया ने देखा कि जहांगीर तरीन साहब का जो जहाज़ है, हेलीकॉप्टर, वो भी यूज़ किया गया, नवाज शरीफ साहब को रिसीव करके जलसा गाह तक पहुंचाया गया। तो अली जैदी साहब कहते हैं कि जो IPP है ये मुस्लिम लीग नून की बी टीम के तौर पे काम कर रही है। तो इस हवाले से नून लीग की तरफ से भी एक बयान सामने आ चुका है। ख्वाजा आसिफ साहब हम न्यूज़ के एक प्रोग्राम के अंदर गए हुए थे तो उन्होंने वहाँ पर बहुत सी स्टेटमेंट्स दी हैं। उन्होंने ये भी कहा कि नवाज शरीफ साहब सारी सियासी जमातों को साथ लेकर चलना चाहते हैं। नवाज शरीफ साहब किसी भी सियासी जमात के साथ बैठकर बातचीत करना चाहते हैं। तो ख्वाजा आसिफ साहब ने ये कहा कि हम बिल्कुल तैयार हैं कि सारी सियासी जमातें बैठें, बातचीत करें और मामलात को तय किया जाए। और वो कहते हैं कि ऐसा हो नहीं सकता कि अभी भी लड़ाई झगड़े चलते रहें। तो ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि पहले भी इमरान खान बात नहीं करना चाहते थे। वो कहते थे कि मैं चोरों के साथ नहीं बैठता, मैं नहीं बातचीत करना चाहता इनसे। तो ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि पहले भी इमरान खान बातचीत नहीं करना चाहते थे, लेकिन अब उन्होंने कहा कि ये ज़रूरी है कि सारे बैठकर बातचीत करें और मुल्क को किसी तरीके से आगे बढ़ाया जाए। तो ये जो वैसे प्लानिंग है नून लीग की, ये मैं समझता हूँ बहुत अच्छी प्लानिंग है। तो इस तरीके से होना चाहिए, टेबल के ऊपर बैठना चाहिए, बातचीत करनी चाहिए और सियासी मामलात जो हैं वो सियासी तरीके से हल करने चाहिए। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि इमरान खान साहब, उनको भी रिलीफ मिले, वो भी बाहर आएँ, वो भी नवाज शरीफ साहब के साथ टेबल के ऊपर बैठकर बातचीत करें, मामलात को तय करें। तो ये चीज़ें आगे फिर बढ़ सकती हैं। तो अब देखते हैं आगे क्या डेवलपमेंट्स होती है। तो इसके अलावा जो हेलीकॉप्टर वाला मामला है उसके ऊपर ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि ये जो बातें चल रही हैं बिल्कुल ठीक नहीं है, ऐसी कोई हकीकत नहीं है। वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने जहांगीर तरीन का हेलीकॉप्टर यूज़ नहीं किया। वैसे अगर देखा जाए तो स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं जहांगीर तरीन साहब का जो हेलीकॉप्टर है ये उसकी तस्वीर है। इसके अलावा नवाज शरीफ साहब जिस हेलीकॉप्टर के ऊपर बैठ रहे हैं तो ये तस्वीरें भी साथ आप देख रहे हैं, वीडियोज़ देख रहे हैं। तो अब वैसे तो दोनों एक जैसे लग रहे हैं, तो लेकिन नून लीग ने इस चीज़ को डिनाई किया है। तो इसके अलावा बात करते हैं जो उन्होंने 9 नुकाती एजेंडा पेश किया है, तो वो क्या है ये आप देख लें।